गर्मियों की छुट्टी में मैं अपने भाई कुंज के साथ दादी के घर गया था। वहाँ एक 100 साल पुराना कुआं था जिसके बारे में दादी हमें कहानियां सुनाती थी। उनका ये मानना था कि इसमें एक खूंखार क्रिएचर रहता है और उस क्रिएचर का फोटो लेने के लिए हमने बाहर टेंट लगाया और उस कुएं के पास एक मीट का पीस भी रख दिया। रात को मुझे बाहर से कुछ आवाज आई तो मैंने अपने भाई कुंज को उठाया और जब हमने चेक किया तो वो मीट का पीस वहाँ से गायब था और हमने देखा कि कुएं में वही क्रिएचर उस मीट के पीस को खा रहा था। कुंज की आवाज सुनकर उस क्रिएचर ने उसके ऊपर हमला कर दिया और उसे कुएं में खींच कर ले गया। मैंने चिल्ला